सफर की तलाश है ना तो कारवां की तलाश है। निकाल लीजिए कटोरी में या बाउल में अच्छे से। वो गर्म ही होना चाहिए, उसको ठंडा होने तक इंतजार नहीं कीजिए, वो गर्म ही काम करेगा। ये गर्मा गर्म सभी को मैं निकाल लूँगी। जब आप देख पा रहे हैं वीडियो में जैसे मैं निकाल रही हूँ, वैसे आप सारे को काट के निकाल लीजिए। हम जुबां की तलाश है ना तो कारवां की तलाश है, ना तो कारवां। बहुत अच्छे से इजली सारे निकल जाते हैं। जैसे हम लोग आम को पकाते हैं ना, तो आम को पका के जैसे निकालते हैं, बट सेम वैसे ही इससे इजली आसानी से निकल जाते हैं। कोई भी मेहनत नहीं लगती है और ये बहुत पुराना नुस्खा है। मैं ये खुद आजमाई हूँ, उसके बाद ही मैं इसे शेयर कर रही हूँ। ये निकालने के बाद इसमें थोड़ा काला नमक डालूँगी, हल्का सा, और 1 से 2 चुटकी गोलकी पाउडर। अब इन सबको मिला के आपको सुबह खाली पेट में इसे खा लेना है। इसका बीज जो है उसको साइड में कर लीजिए, निकाल लीजिए, और जिसे भी खांसी है उसे दे दीजिए, गारंटी है ठीक हो जाए।